स्पेशली अगर लिक्विड्स स्वालो करने के दरमियान खांसी का बाउट आता है, आप ऐसे समझिए कि इन पेशेंट्स में खुदा न खास्ता जो निगलने वाले मसल्स की वीकनेस हो सकती है। जैसे कि खाने के दौरान खांसी का आना, या आप कहते हैं कि जो ही स्वालो करें, तो इसके लिए जो इसको हम ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं अगर खुदा न खास्ता ये ओल्ड एज में ज़्यादा मसला हो। तो ओल्ड एज में अगर किसी को खाने के दौरान या पीने के दौरान, और स्पेशली अगर लिक्विड्स स्वालो करने के दरमियान खांसी का बाउट आता है, आप ऐसे समझिए कि इन पेशेंट्स में खुदा न खास्ता जो निगलने वाले मसल्स की वीकनेस हो सकती है, और उससे जो ही पेशेंट स्वालो करता है तो वो जो फूड बॉलस या लिक्विड वो उसकी सांस की नाली में लग जाता है, जो कि खांसी का दौरा टाइप पेशेंट को होता है। तो ऐसे पेशेंट्स को कंप्लीट ईएनटी एग्जामिनेशन की ज़रूरत है, और इसमें हम ईएनटी सर्जन उसकी पैथोलॉजी को फाइंड आउट कर सकता है आसानी से। उसके लिए कुछ स्पेशलाइज्ड टेस्ट होते हैं लाइक फाइबर ऑप्टिक जो नेज़ोफ्रिंगोस्कोप, और या समटाइम सीटी स्कैन मुआयना, तो इससे हमें प्रॉब्लम पता चल जाता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम है। और ऐसे पेशेंट्स की ट्रीटमेंट के लिए हमें न्यूरो फिजिशियन की हेल्प की ज़रूरत होती है, और अलाइड एसोसिएशन और को स्पेशलिटी के साथ ऐसे पेशेंट ठीक हो जाते हैं।